बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों क्या हाल है दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको पता ही है इस बात का कि आप आजकल जो कि वज़ीर आज़म साहब ने जो अपना पैकेज मुतारफ़ करवाया हुआ है उससे फ़ायदा लोग उठा रहे हैं, तो आप भी उठा सकते हैं। तो ये जी कामयाब जवान एक पैकेज है जिसमें आपको मुख्तलिफ़ किस्म के लोन दिए जा रहे हैं, आपको कर्ज़े दिए जा रहे हैं, जिसमें बहुत कम सूद, ऐसे समझे कि ना होने के बराबर सूद, और ट्रैक्टर आप ले सकते हैं इसमें जो कि आप अप्लाई कर सकते हैं। और ये सारा कुछ जो है ये लेना कैसे है, ये तरीक़ेकार क्या है, इसका क्या पैकेज है, तो इस बारे में भी आपको आज हम बताएंगे। वीडियो मुकम्मल देखिएगा। वीडियो चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल को ऑल पे प्रेस कर लें ताकि आपको हमारे चैनल पे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। तो प्यारे भाइयों, ये है जी जवान कामयाब, जो कि है एक कामयाब जवान प्रोग्राम, कामयाब जवान ट्रैक्टर प्रोग्राम। तो आज हम कामयाब जवान ट्रैक्टर प्रोग्राम के बारे में आपको बताते हैं। इसमें अप्लाई करें आप, अप्लाई वो बंदा कर सकता है जो सरकारी मुलाजम ना हो, जो किसी बैंक से पहले लोन ना ले चुका हो, क्योंकि ये शर्तें लाजमी हैं, सियासी बंदा ना हो। अब इसको आप किस तरीके के साथ इसमें अप्लाई करेंगे जी? आपने ऑनलाइन, आपको किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, आप घर बैठे खुद अप्लाई करें, या फिर आपको नहीं पता तो आप अपने इलाके के वहाँ पे चले जाएं, जैसे बुक डिपो होते हैं जहाँ पे फ़ोटो स्टेट वाले होते हैं, उनके पास ऑनलाइन अप्लाई का सिस्टम होता है। तो प्यारे भाइयों, सिंपल, आपके नाम ज़मीन है नहीं है, आप ठेकेदार हैं, आप मुज़ेरे हैं, तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ताकि आप जो है ट्रैक्टर के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप जाएं। ट्रैक्टर के लिए अप्लाई करने का तरीक़ाकार यही है कि आपने बस एक फॉर्म पूरा फिल करवाना है जिसके 8 से 10 सफ़ात का होता है, जो कि ऑनलाइन www.kamyabjawanprogram.com पे है। आप वहां पे अप्लाई खुद भी कर सकते हैं। अगर आपके घर में कोई भी लड़का है तो वो इस वेबसाइट को ओपन कर सकता है और वहाँ पर आपकी फिलिंग कर सकता है। तो फ्रेंड्स, बहुत शुक्रिया, आपने वीडियो वॉच की। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।